मोहतरम नादरीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रूहानियत चैनल में आपको खुशामदीद कहते हैं। नादरीन, आज की हमारी वीडियो खांसी के शिकार मरीज़ों के लिए है। जो अफराद नई या पुरानी खांसी में मुब्तला हैं तो उनके लिए हम सूरह इखलास, जो कि कुरान पाक की सबसे आखिरी सूरत है, इसका एक आसान सा अमल लेकर आए हैं जो कि खांसी के लिए बहुत ही आजमूदा है। नाज़रीन, ऐसे अफराद जो खांसी में मुब्तला हैं उनको चाहिए कि अव्वल आखिर तीन मरतबा दरूद शरीफ के साथ 41 बार, यानी 40 और 1 41 बार सूरह इखलास पानी पर दम करके पिएं। इसी तरह रोज़ ये अमल दोहराना है। नाज़रीन, ये अमल सिर्फ 3 से 7 दिन का है, यानी अगर 3 दिन में खांसी से निजात मिल जाए तो ठीक, वरना 7 दिन तक इस अमल को जारी रखा जाए। इंशाअल्लाह ताला 7 दिनों में ही खांसी से मुकम्मल निजात हासिल हो जाएगी। नाज़रीन, हमने जिन अफराद को भी ये अमल बताया है उन्हें इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल हुआ है, इसलिए आप तमाम बहनों और भाइयों को ये अमल बता रहे हैं। साथ साथ गुजारिश करेंगे कि जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे गुजारिश है कि इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंचती रहे। हमारी दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला आपको तमाम बीमारियों से शिफा कामिला अता फरमाए और आपकी तमाम जायज़ और नेक ख्वाहिशात को पूरा फरमाए। अपने मेज़बान हाफिज़ हसनैन को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।